दोस्तों इस टाइम अगर आप फेसबुक पे जाओगे, फेसबुक पे इस टाइम इतने एरर देखने को मिल रहे हैं। कभी क्या हो रहा है, ब्लैक स्क्रीन की प्रॉब्लम आ रही है। अगर आप किसी की स्टोरी जो है चेक करते हो, वहाँ ब्लैक स्क्रीन देखने को मिल रही है। कभी क्या हो रहा है, आप किसी वीडियो में चले जाओ, वहाँ भी साउंड ही नहीं होती है, मतलब साउंड दिखने को कभी आपको ये वाला एरर देखने को मिलेगा, दिस रील हैज़ नो साउंड। तो दोस्तों ये ग्लिच, ये बग्स जो है इस टाइम बहुत सारे यूजरों को फेसबुक पर देखने को मिल रहे हैं। तो अगर आपको भी कोई सा एरर, कोई सी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, ये वाला एरर, ये वाली प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं आज की वीडियो में दोस्तों वही बताऊंगा। आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ 3 सेटिंग होती है जिनको करने से आप इस प्रॉब्लम को, इस एरर को चुटकी में सॉल्व कर सकते हैं। कौन सी वो 3 सेटिंग है, चलो फिर इस वीडियो में जानते हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नहीं चाहो दोस्तों सब्सक्राइब, ऐसे अपडेट इस चैनल पर दोस्तों देता रहता हूँ। दोस्तों सबसे पहले आपने क्या करना है, इस प्रॉब्लम को, इस एरर को ठीक करने के लिए सबसे पहले दोस्तों फेसबुक है, ठीक है। फेसबुक आपने इसको क्या करना, अनइंस्टॉल कर देना, पहले डिलीट कर देना। ये देखो अनइंस्टॉल, इधर अनइंस्टॉल के ऑप्शन पे क्लिक करना है, इसको डिलीट कर देना है, बिल्कुल मतलब हटा ही देना है। उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है, जब ये कर दोगे आपने वापस प्ले स्टोर में चला जाना, ठीक है। प्ले स्टोर में सर्च करना है आपने फेसबुक, ठीक है। फेसबुक क्या करना है आपने, इसको क्या करना है दोस्तों, अब इधर से इंस्टॉल दोबारा से करना है, मतलब दोबारा से डाउनलोड कर देना है दोस्तों। पहली सेटिंग जैसी कर दो और फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई दोस्तों, आपने क्या करना है, फिर ये जो दोस्तों फेसबुक, इस पर आपने लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद आपने दोस्तों ऐप में चले जाना है। ऐप में जैसे ही जाओगे दोस्तों, उसके बाद इधर आपको क्या करना है वो बता देता हूँ। इधर स्टोरेज, डाटा डिटेल देखने को मिलेगा, इधर आपने स्टोरेज पे चले जाना। इधर से दोस्तों आपने क्या करना है, क्लियर की चीज़ कर देना। क्लियर डाटा बिल्कुल भी नहीं आपने करना, बैक जाना। पहली सेटिंग हो जाएगी दोस्तों आपकी। उसके बाद दोस्तों लास्ट एंड मोस्ट बड़ी सेटिंग क्या करनी है इस एरर को, इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए दोस्तों, आपने ये जो सेटिंग दिख रही है, सेटिंग को इधर से लॉन्ग प्रेस करके ऐप में चले जाना। ऐप में जाने के बाद दोस्तों इधर स्टोरेज में जाना, इधर से आपने क्लियर कीजिएगी, इसका क्लियर कीजिएगी, क्लियर डाटा कर देना। उसको बैक जाना, इधर से अपने फोर्स स्टॉप इसका जो है कर देना, ठीक है दोस्तों। ये जब जैसे आप कर दो दोस्तों, बस आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, आपको ये प्रॉब्लम कभी भी देखने को नहीं मिली। तो दोस्तों ये थी आज की छोटी सी वीडियो को लाइक, चैनल पर नहीं चाहो तो सब्सक्राइब, ऐसे अपडेट चैनल पर देता रहता हूँ।